आज हम ये जानेंगे कि अगर हमारा एयरफोन या ब्लूटूथ के स्पीकर में आवाज़ कम आने लगे तो हमको क्या करना चाहिए। पास आया हुआ है बोट का ब्लूटूथ है, इसमें आवाज़ बहुत कम आ रही है, कस्टमर का कहना है। आपकी आवाज़ सही हो सकती है, तेज भी हो सकती है। अगर कम आए तो, अगर एकदम से ना आए तो उसकी प्रॉब्लम अलग है, अगर कम आए तो उसकी प्रॉब्लम अलग है। इसमें चालू तो हो रहा है और इसकी आवाज़ कम आ रही है। देख लीजिए, इसको चालू करने पर चालू हो रहा है, बोया चालू हो रहा, बत्ती जल रहा है, आवाज़ इसकी कम आ रही है। हम भी सुने लेकिन कम आ रही है। अगर कम आ रही है तो हमको क्या करना चाहिए, देख लीजिए। सबसे पहले हमको इस रबड़ को निकाल लेनी है और देख लीजिए इसमें स्पीकर में कि जाली भी लगी है और इतना गंदा हो चुकी है जाली, देख लीजिए एकदम गंदा हो चुकी है। अब इसको हम साफ करेंगे। अगर आपके ब्लूटूथ स्पीकर में या एयरफोन में कम आवाज़ आए तो देख लेना एक बार रबड़ निकाल के कितना इसमें कचरा भरा रहता है। देख लीजिए एक कचरा इसमें भरा हुआ है, बहुत सारा कचरा इसमें भरा हुआ है। इसको हम निखार देंगे। ये हमारा जाली रहता है, इसको हम साफ करके दोबारा लगा सकते हैं। देख लीजिए ये एकदम अंदर तक जाएगा और एक कचरा हमारा साफ कर देगा। कितना कचरा है देख लीजिए। इसी कारण से हमारी आवाज़ बहुत कम आती है, कम सुनाई देती है। ये जो कान का मैल रहता है, जब कान में लगाते हैं तब इसमें हल्का हल्का थोड़ा थोड़ा होके तो इसी में जाके जम जाता है, बहुत ज़्यादा हो जाता है, तब जाके हमारा काम करना बंद कर देती है, कम आवाज़ आने लगती है। देख लीजिए इसमें भी कितना कचरा निखरा और उसमें भी कितना कचरा निखरा। इसी कारण से हमारी चाहे एयरफोन हो चाहे ब्लूटूथ हो, इन सब में हमारी आवाज़ कम सुनाई देती है कुछ दिन के बाद। देख लीजिए ये हमारी जाली है, इसमें की और इसमें की जाली, दोनों जाली है, कितना गर्दा से मिट्टी से भरी हुई है, कचरा से, और स्पीकर भी हमारा कचरा से भरा हुआ है। इसको एकदम अच्छे तरीके से क्लीन कर लेना है एक ब्रश लेके, ताकि ये हमारा एकदम परफेक्ट आवाज़ आने लगे। दोनों को साफ़ कर लेंगे और हल्का हो सके तो ब्रश में पेट्रोल लगा के तब साफ़ करना तो ज़्यादा क्लियर होगा। देख लीजिए हम इसमें पेट्रोल लगा लेते हैं या थिनर लगा लेंगे। ये हम अपना थिनर लगा रहे हैं, हम इसी को पेट्रोल बोलते हैं, वाइट वाला पेट्रोल है। देख लीजिए इसको हम क्लीन कर लिए हैं, इसको भी हम क्लीन कर लेंगे ताकि हमारा ज़्यादा नहीं लगाना है, ताकि साफ़ हो जाए। अगर अंदर में भी चला जाएगा कुछ नहीं होगा, पेट्रोल है उड़ जाता है ये तुरंत साफ़ करके। देख लीजिए एकदम क्लीन हो गया है। उसके बाद हमको इस रबड़ को क्लीन कर लेना है, साफ़ कर लेना है, जो भी मिट्टी रहेगी। देख लीजिए एकदम कचरा से भरी हुई है। नहीं तो अगर इसको नहीं लगाएंगे तब भी आवाज़ आएगा, लेकिन इसको लगा देंगे तो हमारा और दिन के लिए सेफ्टी हो जाएगा। बाद में हमको 2 महीना 3 महीना बाद अगर हमारी आवाज़ कम सुनाई दे तो इसको हमको निखार के साफ़ कर लेना है। दोनों को साफ़ कर दिए हैं। अब इसको हमको वही जो फोल्डर लगाया जाता है ग्लू, वही ग्लू को हमको लगाना है, ज़्यादा नहीं लगाना, हल्का हल्का लगा देंगे और ये चिपक जाएगा। देख लीजिए, और अंदर में ना लगने पाए, अगर लग भी जाएगा तो अंदर में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा। देख लीजिए ये हमारा लग गया है और इसमें लगा देते हैं। अगर आपके पास कपड़ा फट जाए या हेरा जाए तो आप सूती कपड़ा काट के लगा सकते हो, एकदम छोटी सूती वाला कपड़ा लग जाएगा आराम से। उसके बाद हमको आराम से कपड़े उठाना है और इसको इसी में चिपका देना है। देखिए ये हमारा चिपक गया है और ये हमारा ये चारों तरफ से चिपक जाएगा। अगर हल्का भी लगा रहेगा ये चिपक जाएगा, दोबारा निखरेगा नहीं। देख लीजिए, और उसके बाद हमको ऐसे इसको चिपका देना है। देखिए ये हमारा दोनों चिपक गया है, एकदम गोला के आकार के चिपक गया है। अब देख लीजिए एकदम साफ है, एकदम क्लीन है। देखिए एकदम क्लीन और एकदम साफ है। उसके बाद हमको रबड़ को लगा लेनी है, बस यही इतना करना था। अगर आप खुद कर सकते हो, नहीं तो दुकान पे जाओगे, दुकानदार
अगर दोनों में नहीं आ रहा है, आवाज़ कम आ रही है, तो 100 रुपये आराम से ले लेगा और ऐसे ही करके आपको दे देगा। ऐसे ही बनाया जाता है। अगर आपका ईयरफोन हो या ब्लूटूथ हो, ये ब्लूटूथ का है, महंगा है, वो बोट का ब्लूटूथ है, अच्छा है, इसी कारण से बता दे रहे हैं। अगर हमारे चैनल ऐसे किया जाता है, अगर हमारे चैनल पे नए आदमी हो, नए कस्टमर हो, तो हमारे चैनल को फॉलो कर लीजिएगा। मोबाइल के विषय में एकदम छोटी से छोटी जानकारी देते रहते हैं और बताते रहते हैं।